जय नमस्कार सम आर मी प्रतिनिधी आहे प्रभाग एक चा आणि इथे काय भूत आहे हा ग्लोरियस कॉन्व्हेंट च्या मध्ये ईव्हीएम ची मशीन बंद झाली आहे या निवडणूक विभागाने या निवडणूक विभागाने मजाक केलाय आमच्या अधिकाराचा के हनन हे आहे थंडी द्यायला नाव काय थंडी लागायचं तुमच्याकडे दुसरा तुमच्याकडे दुसरी वरती असते थंडीच्या वेळेस हे काय कठाणे मला एक मी काय म्हणलं मला काय म्हणायचं जेव्हा जेव्हा

मोबाईल हे मशीन किती वेळ पासून बंद आहे एक तासापासून बंद आहे फोन लावला सरांना एक तासापासून बंद आहे आणि सर्वजण वाट बघत आहे ओ हो भाऊ तामा अरे ते मोबाईल बाहेर घेऊन पड़ले, पहिले घेऊ मोबाईल यहाँ पर एक घंटे से मशीन बंद है लोग यहाँ पर लाइन पर लगे हुए हैं। क्या बोलना है आपका हम ये ये इलेक्शन का बहिष्कार करते हैं, ये सरकार हर तरीके से पब्लिक को तोड़ने का काम कर रही है और ये हमारी हमारी हर जीत ये सिर्फ जनता एका पासून इथे मशीन बंद आहे आणि प्रत्येक आणि याच्यामध्ये यांनी छोट्या छोट्या रूम मध्ये बूथ लावलेले आहेत आणि जे वर्कर लोक आहेत जे बूथ बूथचे मतदान काढणारे सगळ्या पक्षाचे लोक सगळ्यांना बाहेर बसवण्यात आले आणि आतमध्ये जर यांचा काही घोड करायचा विचार असेल तर तो, तो, तो आम्ही नाही सांगू शकत हे अधिकारीच सांगते ये अभी के अभी अगर ये लोग नई मशीन लगाते हैं तो मेरा ये बोलना है कि पुरानी मशीन के वोट कहा जाएंगे और नई मशीन अगर लगा रहे हैं तो नई मशीन किस बेस के ऊपर लगा रहे हैं क्या ऐसा अलॉटमेंट होता है कि एक मशीन से दो मशीन लगाए जाते हैं ये पहली बार हो रहा है गोरियस कॉन्वेंट में यहाँ पे जितना समय जितना समय मशीन बंद है उतना समय पब्लिक को मिलना चाहिए यहाँ से दो घंटा हुआ अभी डेढ़ घंटा दो घंटा हो रहा है कि मशीन बंद है और ये सामने में दो घंटा इलेक्शन का टाइमिंग बढ़ाएंगे वरना हम ये पूरे समाज पूरा नागपुर महानगर पालिका हर पीड़ित लोग इसका हम बहिष्कार करते हैं लोग यहाँ पर सवेरे वोटिंग करने इसलिए आते हैं क्योंकि इनको ऑफिस जाना रहता है या कुछ करना रहता है पर यहाँ पे जो एनएमसी के तरफ से एक बहुत बड़ा घोटाला यहाँ पर बोला जाएगा यहाँ पे लोगों के अधिकारों का हनन हो रहा है लोग, लोगों के अधिकारों का हनन कुछ इस तरीके से हो रहा है कि पहले मशीन चालू होती है लोगों का कहना तो है यहाँ के ऑफिसर लोगों का कहना है कि 20 वोट किए गए है 20 लोगों ने वोट किए है पर उसके बाद यहाँ पर वोटिंग बंद हो गई। तो ये प्रोसेस कहाँ तक के वैलिड है और कहाँ तक के नहीं ये एक तरीके का बहुत बड़ा स्कैम चल रहा है कि वोटिंग करते करते ही मशीन बंद हो गयी साहब और जो भी राठौर जो भी लोग होंगे निवंड विभाग के अधिकारी अब जल्द से जल्द दखल कीजिएगा वरना हम पूरा ये तहसम कर देंगे तहसमच कर देंगे क्योंकि आप हमारे अधिकारों का हनन कर रहे साविधानिक पद्धति से हम तहसमस करेंगे हमारे सांविधानिक अधिकारों को आप बिल्कुल हमारा आपको अधिकार नहीं है हमारे मतदानों का और हमारे अधिकारों का हनन करने का है ना और यहाँ पे जितने भी लोग हैं जितने भी अपने प्रशासन या लोग बैठे हुए पुलिसकर्मी से हर कोई वो जनता को सपोर्ट करेगा कोई ऊंची आवाज में बात नहीं करेगा जनता आ रही है चुपचाप है बेबस जनता है आएंगे मतदान देंगे और जाएंगी तो ये आप समझ लीजिए